हे गाइस, नमस्ते। कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। वेलकम बैक माय चैनल राधा मनोज ऑफिशियल ब्लॉग में आप सबका बहुत सारा स्वागत है। तो आज मैं हेयर कॉम्बिंग, हेयर वॉश और हेयर ऑयलिंग का वीडियो लेके आई हूँ। बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहे थे, तो आप लोगों को मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि मेरा हेयर पूरा हेयरफुल हो चुका है। बट तभी भी आप लोग मुझे इतना बोलते रहते हो, मैम हेयर कॉम्बिंग, हेयर वॉश। अब सब दिन तो मैं दूसरे का हेयर को सब मेरा सपोर्ट करने तो मेरे घर नहीं आ सकते ना, इसलिए मैं खुद का हेयर का बनाई हूँ। अगर आप लोग को अच्छा लगेगा तो फुल वॉच कीजिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा और फुल वॉच कीजिए। अभी मैं हेयर कॉम्बिंग कर रही हूँ, तो आप लोग देखिए। आप मेरा हेयर बहुत फुल हो गया है, अभी मेरा हेयर का ट्रीटमेंट चल रहा है। तो अभी हेयर ग्रोथ होने में कम से कम 1 ईयर तो लग ही जाएगा। तो मैं हेयर कॉम्बिंग कर रही हूँ, ब्लॉग में बने रहिए। हेयर बन बना ले रही हूँ, छोटा सा हेयर बन बनाई हूँ। आप लोग देखो, पूरा हेयर मेरा फुल हो गया, इसलिए मैं हेयर का वीडियो नहीं बनाती हूँ। और आप लोग तो मेरा सिर्फ हेयर का ही वीडियो देखते हो, इसलिए मैं क्या करूँ। अब आप लोग मेरा जैसा हेयर है वैसा ही देखिए। आप लोग बहुत सारा मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, प्यार दीजिए, मैं ये भी बोल रही हूँ। और उसके बाद अभी मैं हेयर ऑयलिंग करूँगी, तो आप लोग फुल देखिएगा। हेयर वॉश करूँगी, वो भी फुल देखिएगा दोस्तों। अभी हेयर वॉश शुरू हो जाएगा। बहुत ज़्यादा ठंड है, इसलिए मैं देखिए गर्म पानी ले ली हूँ। और बहुत ज़्यादा आप लोग कमेंट करते हैं हेयर वॉश, तो देख लीजिए हेयर वॉश का वीडियो। ठीक है, पहुँचो। 2 मिनट हो जाना, 6 सेकंड है, 2 मिनट को हो गए। ठीक है, हाँ हाँ, अब हम हेयर ऑयलिंग कर रहे हैं, तो छोटे हेयर में ही हेयर ऑयलिंग करेंगे। अब मैं दूसरा को रिक्वेस्ट करके बुला नहीं सकती,
जब उन लोग का मन करेगा तो ही आएंगी ना। अभी मैं हेयर ऑयलिंग कर रही हूँ। अब पूरा मैंने वीडियो बना दिया। आप लोग को ब्लॉग कैसा लगा ज़रूर कमेंट में लिखिएगा। और उसके बाद थैंक यू फॉर वाचिंग, बाय बाय। फिर नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं।